जूता तो जी फेंकने का जोड़ा मेरा रोज था वो गुरु ग्रंथ साहब की बेदबी की है, बादल परिवार ने की है, ठीक है, वो मास्टरमाइंड है गे। ਘਰੋਂ ਆਪਣਾ ਮਨ ਬਣਾ ਕੇ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਜੀ, ਜੁੱਤੀ ਮਾਰਨ ਵਾਸਤੇ ਗਿਆ ਸੀਗਾ। ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਗਿਆਨੀ ਮਾਨ ਸਿੰਘ ਵਰਗੇ ਜਿਹੜੇ ਐਡੇ ਐਡੇ ਪ੍ਰਚਾਰਕ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹ ਖੁੱਡੇ ਲੈਣ ਲੱਗ ਕੇ ਰੱਖਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਜੇ ਕੁਛ ਮੈਂ ਬੋਲਿਆ ਮੈਂ ਆਜ਼ਾਦ ਸੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੋਲਣ, ਜੇ IGBC ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਜੀ। ਮੈਨੂੰ ਮੈਂ ਕਥਾਵਾਚਕ ਹਾਂ ਜੀ, ਸਾਰਾ ਪਤਾ ਸੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ, ਪਰ ਇਹ ਬੰਦੇ ਜੁੱਤੀ ਦੇ ਯਾਰ ਨੇ, ਜੁੱਤੀ ਸੁੱਟਣ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਸੁਣਦੇ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਧਮਕੀਆਂ ਮਜੀਠੇ ਹਲਕੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਏ ਨੇ, ਉਹ ਮਜੀਠੀਏ ਦਾ ਗੁੰਡਾਗਰਦੀ ਸਾਰੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਬਲਟੋਹਾ ਹਲਕੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਏ ਨੇ, ਉਹਦੀ ਵੀ ਗੁੰਡਾਗਰਦੀ ਹੈ ਸਾਰੀ। ਬਸ ਆਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗਲਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਤੂੰ ਮਜੀਠੀ ਸ਼ਵੀਰਵਾਦ ਨੂੰ ਐਵੇਂ ਜਾਣ ਲਿਆ, ਅਸੀਂ ਲੀਡਰ ਅਕਾਲੀ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਇਸ ਲਈ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਕੀਤਾ, ਤੂੰ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਬਾਗ ਦੀ ਮੂਲੀ ਹੈ। ਇਹ ਦੋਨੇ ਪਾਰਟੀਆਂ ਰਲੀਆਂ ਮਿਲੀਆਂ ਨੇ ਜੀ, ਭਾਵੇਂ ਅਕਾਲੀ ਹੋਣ ਭਾਵੇਂ ਕੈਪਟਨ ਸਰਕਾਰ ਹੋਵੇ ਕਾਂਗਰਸ ਹੋਵੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਅਤੇ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਇਹ ਦੋਨੇ ਪਾਰਟੀਆਂ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਗੀਆਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਭਲਾ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਮਤਲਬ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਬੇਵਕੂਫ ਬਣਾਇਆ, ਹੁਣ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਹੁਣ ਦੁਬਾਰਾ ਫਿਰ ਬੇਵਕੂਫ। ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਦੇਖੋ 3-3 ਹਜ਼ਾਰ ਦਾ ਇਕੱਠ ਨੇ ਰੈਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਹੋ ਹੀ ਜਾਂਦਾ, ਜਿਹੜੇ ਭਾਵੇਂ ਇਹ ਪਹਾੜੇ ਦੇ 'ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਲੋਕ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਦਿਹਾੜੀਆਂ 'ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਕਰਦੇ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ। जय हिंद जय भारत दोस्तों, आप देख रहे हैं लाइव भारत में, हूँ आपका दोस्त सफर शुक्ला। बात करते हैं 15 अगस्त की, 15 अगस्त को आज़ादी मिली, और फिर हम बात करते हैं 15 अगस्त के 13 दिन बाद यानी 28 अगस्त की। तो बाबा नानक के 13-13 मानने वाले बूटा सिंह नाम के एक ग्रंथी सिख ने सुखबीर बादल यानी श्रोमणी अकाली दल के प्रधान और पूर्व डिप्टी CM पर जूता उछाला। तो पहली बार पी चिदम्बरम पर अगर जूता उछाला गया था, जर्नैल सिंह ने उछाला था, उसे आम आदमी पार्टी ने बाद में MLA का टिकट दिया और वो विधायक बन गए। लेकिन बूटा सिंह MLA बनना चाहते हैं, सियासत में आना चाहते हैं, उन्होंने जूता क्यों मारा, ये सारी कहानी जानने के लिए आज हम उनसे रूबरू होते हैं। अब पूछते हैं ऐसे सवाल, सबसे बड़ी बात है कि घर में कैद होकर रह गए हैं बूटा सिंह, क्योंकि इनको आ रही हैं धमकियां, धमकियां कौन दे रहा है ये भी हम जानेंगे, इन्होंने जूता क्यों फेंका ये भी जानेंगे, और कहीं ये विदेशी चाल तो नहीं ये भी जानेंगे। तो सबसे पहले स्वागत है बूटा सिंह जी आपका लगा लाइव भारत में। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੋ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਮੇਰੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆਏ ਹੋ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਟੀਮ ਦਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਚੈਨਲ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ, ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਆਪਣੇ ਜੂਤਾ ਕਿਉਂ ਫੈਂਕਾ? ਜੂਤਾ ਤਾਂ ਜੀ ਫੈਂਕਣੇ ਕਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਰੋਸ ਤਾਂ ਉਹ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਬੇਦਬੀ ਕੀ ਹੈ, ਬਾਦਲ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਕੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹ ਮਾਸਟਰਮਾਈਂਡ ਹੈਗੇ, ਅਤੇ ਇਸ ਲਈ ਜੂਤਾ ਫੈਂਕਾ ਤਾ ਮੈਨੇ। ਹਮ ਪੰਜਾਬੀ ਮੈਂ ਬਾਤ ਆਪ ਸਰਲ ਰਹੇਗੀ, ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਬੂਟ ਸੁੱਟਿਆ ਤੇ ਇਹ ਪਲਾਨਿੰਗ ਤੁਸੀਂ ਘਰੋਂ ਬਣਾ ਕੇ ਗਏ ਸੀ ਕਿ ਅੱਜ ਮੈਂ ਬੂਟ ਸੁੱਟ ਕੇ ਆਵਾਂਗਾ? ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਜਿੰਨੀ ਇੰਟਰਵਿਊ ਸਾਰੀਆਂ ਵੀ ਸੱਚ ਇਹੀ ਕਿਹਾ ਵੀ ਮੈਂ ਘਰੋਂ ਆਪਣਾ ਮਨ ਬਣਾ ਕੇ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਜੀ, ਜੁੱਤੀ ਮਾਰਨ ਵਾਸਤੇ ਗਿਆ ਸੀ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਹੋਰ ਰੈਲੀ ਵੀ ਜਾਣ ਦਾ ਮੇਰਾ ਮਕਸਦ ਹੈ ਨਹੀਂ ਗਾ ਜੀ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਸਿਆਸੀ ਪਾਰਟੀ ਨਾਲ ਬਹੁਤਾ ਸੰਬੰਧ ਰੱਖਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਗਾ ਜੀ, ਨਾ ਅੱਜ ਤੱਕ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਰੈਲੀ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤਾ ਗਿਆ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਘਰੋਂ ਹੀ ਮਨ ਬਣਾ ਕੇ ਗਿਆ ਸੀ ਵੀ ਸੁਖਬੀਰ ਬਾਦਲ ਨੇ ਅਨਿਲ ਜੋਸ਼ੀ ਦੇ ਸਮਾਰੋਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ, ਉੱਥੇ ਉਹਦੇ ਜੁੱਤੀ ਮਾਰਨੀ ਮਾਰਨੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਸੀ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨੀ ਹੈ ਬੇਦਬੀ ਦੇ ਮੁੱਦੇ 'ਤੇ, ਅਤੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਫੋਨ 'ਤੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰੀ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਸੁਣੀ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਆਂਸਰ ਮਿਲਿਆ ਨਹੀਂ, ਤਾਂ ਇਹ ਰੋਸ ਹੀ ਮੇਰੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਘਰੋਂ ਹੀ ਮਨ ਬਣਾ ਕੇ ਗਿਆ ਸੀ ਜੁੱਤੀ ਮਾਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਇਹ ਸੱਚ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ। ਘਰੋਂ ਦੱਸ ਕੇ ਵੀ ਗਏ ਸੀ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ? ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਮੇਰੀ ਵਾਈਫ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀਗਾ ਜੀ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਮੈਂ ਚੱਲਿਆ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜੁੱਤੀ ਮਾਰ ਕੇ ਆਊਂਗਾ ਕਹਿ ਕੇ ਗਿਆ ਸੀ। ਤੁਸੀਂ ਪਾਠੀ ਸਿੰਘ ਉਹ ਬਾਹਰ ਦੇ ਮੁਲਕਾਂ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਪਾਠ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਕਦੀ ਤੁਹਾਡਾ SGPC ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਤਾ ਰਿਹਾ? ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਜੀ, IGPC ਵਾਲਿਆਂ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਨਾਤਾ ਕਿਵੇਂ ਰਹੂਗਾ ਜੀ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸੱਚ ਬੋਲਦਾ ਉਹ ਤਾਂ ਨਾਤਾ ਉਹਨਾਂ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਜੀ। ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਗਿਆਨੀ ਮਾਨ ਸਿੰਘ ਵਰਗੇ ਜਿਹੜੇ ਐਡੇ ਐਡੇ ਪ੍ਰਚਾਰਕ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹ ਖੁੱਡੇ ਲੈਣ ਲੱਗ ਕੇ ਰੱਖਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਜੇ ਕੁਛ ਮੈਂ ਬੋਲਿਆ ਮੈਂ ਆਜ਼ਾਦ ਸੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੋਲਣ, ਜੇ IGPC ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਜੀ। ਉਹ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਬੂਟ ਸੁੱਟਿਆ ਰੌਲਾ ਪੈ ਗਿਆ, ਉਹ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੜ ਲਿਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਦੂਜਾ ਬੂਟ ਵੀ ਸੁੱਟਿਆ ਤੁਸੀਂ, ਅਤੇ ਉਹ ਦੋਨੋਂ ਬੂਟ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਕੇਸ ਬਣ ਗਿਆ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਗਏ ਨੇ? ਨਹੀਂ, ਬੂਟ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਹੀ ਹੈ ਜੀ, ਉਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਉਹ ਜਾਣਾ ਨੇ ਵੀ ਕਿੱਥੇ ਰੱਖੇ ਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਨੰਗੇ ਪੈਰੀ ਗਿਆ ਉੱਥੋਂ, ਅਤੇ ਨੰਗੇ ਪੈਰੀ ਠਾਣੇ ਗਿਆ, ਦੂਜੇ ਦਿਨ ਮੈਂ ਘਰ ਆ ਕੇ ਬੂਟ ਆਪਣੇ ਜੁੱਤੀ ਨਵੀਂ ਪਾਈ ਹੈ ਜੀ। 24 ਘੰਟੇ ਤੁਸੀਂ ਥਾਣੇ 'ਚ ਰਹੇ ਹੋ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, 24 ਘੰਟੇ ਥਾਣੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ, ਦਿਨ ਅਤੇ ਰਾਤ, ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ ਫਿਰ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਜਵਾਨਤ ਹੋਈ ਹੈ ਮੇਰੀ।
पी चिदंबरम जिन्होंने बूट मारिया सुटिया जरनैल सिंह बाद पत्रकार से दैनिक जागरण के बाद एम एल ए बने तो पी चिदंबरम ने कोई केस नहीं करवाया उन्होंने खिलाफ़, पर डिप्टी सीएम ने तुहाडे खिलाफ़ परचा शिकायत किहदे वल्लों हुई, डिप्टी सीएम वल्लों हुई है किसी होर वल्लों, शिकायत करता कौन है? नहीं ये तो मैंने दस्या नहीं गया जी कि शिकायत हुई है, पुलिस ने अरैसट किया जी, वो कहें तुम माहौल खराब किया इस करके उन्हें परचा किया जी, तो यह मैं हाले तक पता नहीं लगा माहौल खराब के 295 ये लगती है तो 751 आया जी। हाँ जी हाँ जी, वो तो वो जानन भी उन्हें क्यों कितना परचा करना सी तो उन्होंने मर्जी है जी, मैं थोड़ी कुछ कह सकता सी जी, मैंने तो दोषी उन्होंने बनाता, वह कहें भी हाँ तुम जुत्ती सुटी है तुम कसूरबार हो इस करके अरैसट करके लै गए से, पता है कि जुत्ती सुटना एक कितने ना कितने अपराध मनिया जाता है तो तुहाडे खिलाफ़ मामला दर्ज हो सकता? मैनू मैं कथा कथाबाज का जी सारा पता से इस चीज़ का, पर यह बंदे जुत्ती दे जार ने, जुत्ती सुटन तो बिना यह गल सुनते नहीं सी, पहले तो गल सुनने तैयार नहीं सी, हुण सारे दे फोन आ रहे हैं, हुण गल करन वास्ते भी बैठे है, हुण धमकियां भी दे रहे हैं अपने बंदे दवा रहे हैं, ठीक है जी। ये तो एक मेरा जिहड़ा रोह सीगा जुत्ती तो बिना प्रगट होना ही नहीं सीगा जी, मैं जुत्ती सुटी है, मैं शरेआम कहना पहला भी किया हुण भी तुहानू कहना, मैं धमकियां कौन दे रहा? धमकियां मजिठे हल्के आए ने, मजिठिए तो गुंडागर्दी सारी हैगी है, तो बलटोहा हल्के आए ने उहदी भी गुंडागर्दी है सारी। की कहिंदे ने? बस आही कहिंदे कहिंदे तू बहुत बड़ी गलती की है, तू मजिठे सवीरबाद नूं एवें जाण लिया, असीं लीडर काली हुंदे आ असली, असीं बहुत कुछ किया तू कहिंदे बाग दी मूली है, तो मैं मूहरे जवाब दिता मैं कहा तुसीं कहिंदे बाग दी मूली हो, मैं सरेआम कहा इहदी कोई शक है, डरन वाली तां गल ही नहीं कोई, ना डरा सकदे कितने मर्जी मिल लैण जी, डरन वाली गल ही कोई नहीं, ਤੁਸੀਂ ਡਰਦੇ ਨਹੀਂ, ਵਧੀਆ ਗੱਲ ਹੈ। ਅਤੇ ਇੰਨਾ ਰੋਸ਼ ਸੁਖਬੀਰ ਬਾਦਲ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਹੀ ਕਿਉਂ, ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਤਾਂ ਬੜੇ ਮੌਕੇ ਸੀ, ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੌਰਾਨ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਨਾ ਕਿੱਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ 'ਚ ਹੈ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਪਾਰਟੀ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟਿਕਟ ਮਿਲ ਜੂਏ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜੋ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਜੀ, ਉਹ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਹੈ ਜੀ, ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਰੋਸ ਹੈ, ਬਾਕੀ ਉਹਨੇ ਤੇਲ ਅੱਗ 'ਤੇ ਤੇਲ ਉੱਥੇ ਹੋਰ ਪਾਤਾ, ਉੱਥੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਕਿਸਾਨ ਐਸੀ ਹੈਗਾ, ਮੈਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਵਜ਼ੀਰੀ ਛੱਡੀ ਹੈ, ਹੈ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਅਸੀਫਾ ਦਿੱਤਾ ਕੁਰਸੀ ਨੂੰ ਲੱਤ ਮਾਰੀ, ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ ਸੀ ਉੱਥੇ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਜੁੱਤੀ ਸਿੱਧੀ ਨਹੀਂ ਮਾਰੀ ਜੀ, ਉੱਥੇ ਆਰਗੂਮੈਂਟ ਹੈਗੀ ਆ, ਉੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਕੱਢ ਕੇ ਦੇਖੋ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਬੋਲ ਕੇ ਕਿਹਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਝੂਠ ਬੋਲਦਾ ਸ਼ਰੇਆਮ, ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਫਾ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਅਸੀਫਾ ਤੁਸੀਂ ਬਾਅਦ ਦੇ ਕੇ ਆਏ ਹੋ, ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਈਨ ਕਰਕੇ ਆਓ, ਬਿਲਾਂ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਹਿਮਤ ਸੀਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਬਿੱਲ ਪਹਿਲਾਂ ਪਾਸ ਕਰਵਾਏ ਆ, ਕਿ ਇਹ ਗੱਲ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਕਹੀ ਹੈ ਜੀ ਉੱਥੇ। ਕੈਪਟਨ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਵੀ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦੋਲਨ ਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਰਾਏ ਆ, ਕੈਪਟਨ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਸਟੈਂਡ ਕੀ ਹੈ, ਹਸਤਾਕਸ਼ਰ 'ਤੇ ਅਗਰ ਬਾਦਲ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਹੋਏ ਤਾਂ ਹਸਤਾਕਸ਼ਰ 'ਤੇ ਇੱਕ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸੀ ਐੱਮ ਦੇ ਵੀ ਹੋਏ ਨੇ ਜਦੋਂ ਕਾਨੂੰਨ ਪਾਸ ਹੋਇਆ ਜੀ? ਇਹ ਦੋਨੇ ਪਾਰਟੀਆਂ ਰਲੀਆਂ ਮਿਲੀਆਂ ਨੇ ਜੀ, ਭਾਵੇਂ ਅਕਾਲੀ ਹੋਣ ਭਾਵੇਂ ਕੈਪਟਨ ਸਰਕਾਰ ਹੋਵੇ ਕਾਂਗਰਸ ਹੋਵੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਅਤੇ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਇਹ ਦੋਨੇ ਪਾਰਟੀਆਂ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਗੀਆਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਭਲਾ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਇੱਕ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਏਅਰਪੋਰਟ 'ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਮੇਰਾ ਮਿੱਤਰ ਮਿਲਿਆ, ਉਹ ਪ੍ਰੈਸ ਰਿਪੋਰਟਰ ਦੇ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਹੈ ਨਾ, ਤਾਂ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਗਿਆਨੀ ਕਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ 29 ਸਟੇਟਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਹਾਡੀ ਪੰਜਾਬ ਸਟੇਟ ਦੇ ਬੰਦੇ ਸਾਈਨ ਕਰਕੇ ਆਏ ਨੇ, ਉਹ ਸੀ ਐੱਮ ਕੈਪਟਨ ਹੈਗਾ ਸੁਖਬੀਰ ਬਾਦਲ ਹੈਗਾ, ਉਹਦੇ ਘਰ ਵਾਲੀ ਹਰਸਿਮਰਤ ਕੌਰ, ਠੀਕ ਹੈ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਬੰਦੇ ਗਏ ਨੇ ਬਿਲਾਂ ਦੀ ਸਹਿਮਤੀ 'ਤੇ ਸਾਈਨ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ। ਹੋਰ ਦੱਸੋ ਤੁਸੀਂ, ਅਕਾਲੀ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਸੰਦ, ਕਾਂਗਰਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਅਗਰ ਮੇਨ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੀ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਅਤੇ BJP ਆ, ਫਿਰ ਪੰਜਾਬ ਕਿਹੜੀ ਸਰਕਾਰ ਲੈ ਕੇ ਆਊਗਾ ਅਗਰ ਦੋਨੋਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ, ਤਾਂ ਸਰਕਾਰ ਕਿਹਦੀ ਬਣੂਗੀ? 2022 ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਆ ਜੀ। ਦੇਖੋ ਲੋਕ ਜੀ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਅੱਕੇ ਬਹੁਤ ਨੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਹੀ, ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਿਚਰਦੇ ਹੋ, ਠੀਕ ਹੈ, ਲੋਕ ਬਦਲਾਅ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਲੋਕ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਲਾਰੇ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਕੀ ਹੈ ਜੀ, ਆਟਾ ਦਾਲ ਸਗਨ ਸਕੀਮ ਬਿਜਲੀ, ਹੈ ਨਾ, ਫਰੀ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਉਹ ਡਾਕਟਰੀ ਕਹੀ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਹੁਣ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਫਰੀ ਕਹੀ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਇਹ ਸਭ ਲਾ ਰਹੇ ਆ ਜੀ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਆਮ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਆ, ਦੇਖੋ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਰੋਟੀ ਤੋਂ ਵੀ, ਹੈ ਨਾ, ਆ ਜਾ ਕਹਿ ਲਏ ਵੀ ਰੋਟੀ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਪੱਕਦੀ, ਰੋਟੀ ਤੋਂ ਵੀ, ਹੈ ਨਾ, ਬੰਦੇ ਹੱਥੋਂ ਹੀ ਬੈਠੇ ਆ, ਉਹ ਬੰਦੇ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ 15-20 ਹਜ਼ਾਰ ਦਾ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਮਿਲ ਜੇ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਆਪ ਖਰੀਦ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਲੋਕ ਲਾਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਾਗਰਤ ਲੋਕ ਹੋਏ ਆ। ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਜੁੱਤੀ ਸੁੱਟੀ ਆ ਜੀ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਸੀ ਵੀ ਕੋਈ ਮੈਂ MLA ਬਣਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ, ਹੈ ਨਾ, ਮੇਰਾ ਸਿਰਫ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਗਾਉਣ ਤੋਂ ਮਤਲਬ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਬੇਵਕੂਫ਼ ਬਣਾਇਆ, ਹੁਣ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਹੁਣ ਦੁਬਾਰਾ ਫਿਰ ਬੇਵਕੂਫ਼। ਅਗਰ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਆਉਂਦੀ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟਿਕਟ ਦੇ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੜਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਲੜੋਗੇ?
नहीं नहीं इदा नहीं गा जी कोई यह जी गल हैगी। देखो ये लोगों ने कमेंट बड़े किए जी ये टिकट भाल दिया बहुत कुछ करता बिल्कुल नहीं ठीक है जी। तो जो कोई फैसला होगा जी मैं कला नहीं कर सकता ठीक है क्योंकि लोगों के इतों तक खबर पहुँच गई है लोग मैं कोई कहे मैं लोगों की सहमति लूँगा भी की होना चाहिए। सब तो बड़ी गल बदला दी है जी वह कल आम आदमी पार्टी ने होर बंदे बदला लिया सकते बदलाव कौन लियाएगा हाल एक फिर किसान जथेबंद तो कोई ना कोई पार्टी बन के निकलेगी तो बदलाव लियाएगी या फिर अरविंद केजरीवाल क्योंकि कैप्टन तो बादल परिवार पहले ही कहता है ठीक है होर कि पार्टी है जी पंजाब पंजाब कितने वेखे किनू वेखे की करेगा पंजाब पंजाब दे विच कला अरविंद केजरीवाल नहीं जी होर बंदे बहुत ने इत्थे ठीक है किसान जथेबंदियां बैठे साढ़े सिख आगू बैठे जिहड़े अके होए ने लोकां तों ठीक है जी वह लोग भी अपनी पार्टी बना सकदे खेतरी पार्टी बनाउण वास्ते बहुत बंदे इत्थे हैगे जी जिहड़े पंजाब नूं बचाउणा चाहुंदे पर इन्हां तों तां पंजाब नूं बचाउण दी आस कोई नहीं इन्हां दा बेड़ा गर्क कीता होया जी फिर आम आदमी पार्टी ही आस आ नहीं आस तो देखो जी मैं ये नहीं कह सकता भी आम आदमी पार्टी आस हैगी है लोग बदलाव चाहते बदलाव चाहते बदलाव कितना आएगा जी तुम तो बदलाव कितना लियाओगे मतलब तुम्हें कहेगा चलो तुम मुखिया बन जाओ बदलाव लियाओ बदलाव लिया जुत्ती मारी है जुत्ती सुट्टी है कि बदलाव कितना आएगा बदलाव सरकार बदलाव लिया है तो एम एल ए कौन कि पार्टी के एम एल ए चुनाव कांग्रेस सानू पसंद नहीं बीजेपी बीजेपी वक्री हो गई है अकाली दल बी एस पी कट्ठी लड़ रही है इलैक्शन तो झाड़ू हूँ झाड़ू कितने फिरेगा नहीं चा गल इस पास तो आप गल घुमाने की लड़ नहीं जी पंजाब के लोगों ने फैसला करना पंजाब के लोग जागृत है बहुत कुछ इतने आऊगा हाले 6 महीने पे ने 6 महीने में किसान भी स्टैंड करेंगे पार्टी होर बंदे आगू जोड़े साढ़े सिख आगू बैठे ने बहुत कुछ होगा मैं किसी पार्टी में स्टैंड नहीं करना चाहता क्योंकि देखो इतने दो तो तक कोई नहीं जो तुम झाड़ू वाले की गल करोगे मैं तुम्हें गल दस दें पहला टैट सर्फ से साढ़े इंडिया के सब तो वधिया सर्फ मने इन को पता नहीं सर्फ कि सब नूं ये बेदा कर देंगे जिहड़ा बंदा इन्हें भी जाता वो भलामंस हो जाता ठीक है यही गल हैगी सिर्फ बदलाव की बदलाव जिहड़ा पंजाब के लोगों ने करना है लोग चाहणगे जिहड़ा बंदा उन्हें वधिया लगो भी हाँ हाँ बंदा पंजाब लई गल करदा पंजाब के हकों लई लड़ सकदा उहदे नाल लोग खड़नगे जी लोगों की चर्चा सरकार खिचड़ी आएगी तो बाद राष्ट्रपति शासन लग जूगा गल खत्म नहीं नहीं जी ये तो मीडिया राही बयानबाजी हो रही है खिचड़ी की तो जी पक्ू तो पता ही आप जी क्योंकि किसानी जोड़ा मुद्दा सब तो बड़ा मुद्दा जी और खिचड़ी पकने वाली आस बनी हुई है पर फिर भी बहुत सियाने लोग पंजाब के है एक पासा करे जी ये नहीं क्योंकि लोगों को पता भी जी ऐत की कोई गल ना बनी तो मुड़ के साड़ा फिर पंजाब का बेड़ा गर्क हो जाना। बूटा सिंह जी तुम पाठ करते हो विदेशों से जाते हो हुण तुम बाहर भी कोई करोना संकट काल नहीं जा सकते तो धमकियां भी आ रही फिर रोटी पानी कितना चलू घर का नहीं रोटी पानी तो चल ही जाना जी पहला कड़ा चलता नहीं सी तो गुरु साहब की रहमत है बहुत कुछ है जी महाराज दिता हुआ तो बाकी संगत नाल खड़ी है पंजाब के लोग नाल खड़े बहुत सज्जन जोड़े मेरे मित्र दोस्त है बाहरों फोन बहुत आए हैं कहते बेशक घर बैठे रहो कोई चक्कर नहीं पर तुम सच बोलो जो स्टैंड से खड़े हो ठीक है जी लोग चाहते है कि मूँह तो सच सुनना ये तो देखो आप तीन पार्टियों की पहला गल कर चुके हैं है ना वो लीडर तो की सच बोलेंगे जोड़े इन्हें पिछले चमचागिरी करते हैं वो बंदे दगा करी जाते पंजाब के नाल हुण उत्थे देखो 3-3 हज़ार तक कट्ठे ने रैलियां विच हो ही जांदा जिहड़े भावें इह पहाड़े दे लैके लोग लैके आउंदे आ दिहाड़ियां ते लोकां नूं कट्ठे करदे आ ठीक है तो वह लोग चमचागिरी करी जांदे आ दूसरे पासे उत्थे दिल्ली किसान बैठे मुजफ्फरनगर किसान बैठे आ जी ठीक है उधर किसे दा ध्यान कोई नहीं जाने कि लोगों नूं आस हैगी आ भी कोई बंदा सच बोले उहदे नाल असीं खड़ीए लोगों वल्लों हंगारा आया जी तकरीबन 8-9 हज़ार फोन मैनूं आया होया कॉल आई हुई है जी 8-9 हज़ार फोन तुहानू वधाइयां दे आए आ जां धमकियां दे आए आ धमकियां दे तां बहुत थोड़े आए सी 15-20 फोन धमकियां दे आए सीगे जी उह तां 2-3 पहलां ही जदों मैं छुट गया थाने विच उदों आए सी बाद विच जिहड़े फोन 8-9 हज़ार जिहड़ा फोन आ उह सारियां वधाइयां सी उहनां लोकां ने सलाह तां कीती आ वी हाँ लोकां नूं जगाउण वास्ते इक हैंडीकैप बंदे ने हिम्मत कीती है। डायमंड एवन गए होया तुसीं अपने आप च कहिंदे मैं बहुत वधिया काम कीता लेकिन कानूनी तौर पर तुसीं हुण कागजां 'च आ गए हो जदों तक क्लीन चिट नहीं मिलेगी बाहर तुसीं जा सकदे हो या परमिशन लैके तुम बाहर जाओगे क्योंकि कानून की धाराव योजना ने तो बैठे बिठाए अपने पैर च कुलाड़ी मारी है या तुम पब्लिसिटी पाने वास्ते देश दुनिया में 8-9 हज़ार फोन आ जाते हैं। बूटा सिंह ने जुत्ती सुट के योजा बूटा लाया कि रातों रात सोशल मीडिया फेमस हो गया तो बूटा सिंह की दिमाग की एक प्लानिंग की नहीं नहीं जी मैं एक गुरसिख बंदा हैगा दो रोटियां खा के सबर करने वाला बंदा पब्लिसिटी की लोड़ नहीं मैं पहला में क्या जिहड़ा बंदा गुरसिख की हजूरी में बैठ के कथा करता है वो सब तो बड़ा हीरो मैं अपने आप में समझदा ठीक है। ये राजनीति तो कुछ भी नहीं जी तो जुत्ती की नोक पर ठकराई है मैं इन्ने फोन पार्टियां वालों तेन टिकट देने तेन पैसे देने तो साढ़े लिए प्रचार कर ये तो हो ही नहीं सकता जी जे मैं भी ये गल्ला बोलूँ तो फिर मेरे भी तो उन्होंने फर्क ही है जी और जी तुम कानून की गल करते हो भी बाहर जाना बंद कर देंगे ये सच हो सकता है क्योंकि जेडे बंदे
काले कानून लैके आए ने उही बंदे रोह जमाने वाले इतने पंजाब है तो सरकार भी उन्होंने अंडर कानून उन्होंने अंडर ही चलता सारा कुछ कुछ भी कर सकते पर मैं इन गलों तो डरता नहीं ना कद डरिया जो डरता हों फिर मैं जुत्ती क्यों मारता जी उ जाके तो ये थे बूटा सिंह जी जिन्होंने हमें हमसे हिंदी और पंजाबी में बातचीत की और बातचीत का लहजा एक ही था वो था सच बोला और उन्होंने सुखबीर बादल पर जूता फेंक कर अपना ये एतराज जताया था वो बूट किन्ने दे जी बूट किन्ने दे तो यहो जे लीडर से हर हर तीजे दिन हम इलेक्शन है किन्ने के बूट सुट्टोगे तुम तो वो कीमत किन्नी ही तो प्रॉपर्टी केस बन गया वो कनेडा तो आए थे जी हजार मेरे हिसाब न 100 डॉलर से 5000 होना इंडिया का 100 डॉलर वाले बूट तो 100 डॉलर के बूट से सुखबीर बादल को उछाला था इन्होंने वो आया था कनाडा से तो सुखबीर बादल पर बूट जो उछाला गया वो कनाडा से आया था करीब 100 डॉलर का था और ये साजिश तो नहीं थी कनाडा वालों की या विदेशी साजिश हो आपको बूट फेंकने के लिए आपको देखो कितने ना कितने यूज़ कर देने चर्चा में रहने वास्ते हो सकता कि तुहाडे कोई विरोधी पार्टियां ने तुहानू यूज़ किया हो विदेशी ताकतों ने कि बूट सुट्टो तुहानू पैसा सुट्टांगे आपां नहीं नहीं जी वो सारा कुछ हुण घड़ी भी कनेडा दी लगी है मेरे कपड़े भी कनेडा दे पाए श्री साहब भी है ना उत्थों आई हुई है तो वो जो जाइदा उतो गिफ्ट मिलदियाँ ज आप लैके आई जी उदा ही वैसे ही लैके आए थे वो तो साजिश वाली कोई गल है नहीं सी मैं तुहानू पहले ही दस दिता ये तो मेरा अपना मन सीगा जी मेरे मन में रोस सीगा अपने मन में रोस था रोष जताने के लिए इन्होंने कनाडा से आए करीब 100 डॉलर के बूट सुखबीर बादल पर उछाला साथ ही 51 का पर्चा हुआ और 24 घंटे हिरासत में अब घर लौटे हैं लेकिन धमकियां अभी भी घर आ रही हैं और अब ये घर में कैद होकर रह गए फिलहाल विदेश में ये वहां पे जाते हैं कीर्तन करते हैं और वहां पे गुरु ग्रंथ साहब जी का पाठ करते हैं श्रवण करने के लिए वहाँ पर हज़ारों की गिनती वहाँ पर लोग आते हैं देश दुनिया इनको जानती है लेकिन अपनी बात जनाने के लिए इन्होंने बूट फेंका सुखबीर बादल पर और ये मामला पी चिदम्बरम से शुरू हुआ था जर्नैल सिंह ने जब दैनिक जागरण के रिपोर्टर थे उन्होंने बूट फेंका और उसके बाद में वो बन गए एमएलए लेकिन एमएलए बनना नहीं चाहते लेकिन कहते हैं कि जो मेरे साथ हैं जो वो जो कहेंगे मैं वही करूँगा फिलहाल अमृतसर के डायमंड एवेन्यू में आज हमने बूटा सिंह से बेबाक बातचीत की और पूछा सुखबीर पर उछाला गया विदेशी बूट कितने का था तो ऐसी स्पेशल रिपोर्ट जय हिंद जय भारत